हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, अगर स्प्लिट एसी का ऑर्डर यूनिट होता है, वो आवाज़ करता है, साउंड की प्रॉब्लम होती है, तो आप उसको कैसे ठीक कर सकते हैं, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ इसमें क्लियर कर दूंगा। आपको कहना है इस वीडियो कंप्लीट पॉज कर लेना है। चाहे कैसी भी साउंड करता हो, कैसी आवाज़ आता हो, अगर ऑर्डर यूनिट में कैसी भी आवाज़ आ रही है तो आप उसको कैसे ठीक कर सकते हैं। आवाज़ चाहे बहुत ज़्यादा हो या फिर कम हो, उस आवाज़ को ठीक कर लेंगे। बट आपको कहना है इस वीडियो कंप्लीट पॉज कर लेना है, जिससे कि मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन दूँ वो अच्छे से समझ आ जाए। टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले आपको देखना है आपका जो ऑर्डर यूनिट है जहाँ पर रखा है, जो फर्श है नीचे का लेवल में होना चाहिए, या फिर आपका जो ऑर्डर यूनिट है वो स्टैंड पर होना चाहिए। जब स्टैंड पर हो तो वो देख लें कि आप नीचे का जो है वो लेवल में होना चाहिए। अगर थोड़ा बहुत भी डिसबैलेंस होगा तो वहाँ पे क्या होता है, जो स्क्रू होते हैं वो लूज़ हो जाते हैं, फिर वहाँ पे साउंड आना स्टार्ट हो जाता है। तो आप सबसे पहले देखेंगे कि नीचे का जो सिस्टम है एकदम अच्छे से लेवल में होना चाहिए। मतलब पहले आपको ये नोट करना है कि नीचे जो होना चाहिए फर्श लेवल में होना चाहिए। कहीं भी रखा हो आपका लेवल में होना चाहिए। चाहे आपका बॉल स्टैंड पर हो तो वो डिसबैलेंस नहीं होना चाहिए, एकदम प्रॉपर तरीके से लगा होना चाहिए। और आपका अगर फ्लोर पे रखा है तो फ्लोर पे भी एकदम प्रॉपर तरीके से नीचे लेवल में होना चाहिए। पहले ये आपको नोट करना है। उसके बाद आपको देखना है अगर आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा साउंड करती है तो आपको क्या करना है। ये जो बॉडी होती है, अगर बॉडी में स्क्रू प्रॉपर तरीके से नहीं लगे होंगे तो वहाँ पे क्या होगा, बहुत ज़्यादा साउंड होगी, आवाज़ आएगी। तो जब आवाज़ आएगी तो आप जो स्क्रू है एकदम अच्छे से टाइट होना चाहिए। यहाँ पे अगर स्क्रू आपके लूज़ होंगे फिर भी ये दिक्कत आएगी कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा साउंड आएगा। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है कि जो स्क्रू है वो लूज़ नहीं होना चाहिए, अच्छे से एकदम प्रॉपर तरीके से टाइट होना चाहिए। प्लस एक एक स्क्रू हर एक जगह लगा होना चाहिए, अपनी जगह जो भी इसकी स्क्रू लगने की जगह है वहाँ पर हर एक स्क्रू लगा होना चाहिए वहाँ पर। ठीक है, इस चीज़ का आप नोट कर लें। उसके बाद आपको देखना है कि जो पत्ती होती है मोटर की, ये वाली, ये जो यहाँ पे मोटर लगी होती है, अगर ये डिसबैलेंस होगी, यहाँ पे नीचे स्क्रू दो होते हैं, अगर यहाँ पर नहीं लगे होंगे तो फिर वहाँ पे बहुत ज़्यादा साउंड करेगा। तो ये दोनों स्क्रू जो आप देख रहे हैं, एक ये है और एक इस साइड है, ये दोनों स्क्रू एकदम प्रॉपर तरीके से लगा होना चाहिए। अगर ये पत्ती गल जाती है तो आप दूसरी ये पत्ती लगा के इसको लगा सकते हैं, क्योंकि पत्ती गल जाती है। कुछ टाइम ऐसा होता है कि टाइम के बाद ये पत्ती गल जाती है, तब ये दिक्कत आती है। तो आप क्या करें, इसको एकदम प्रॉपर तरीके से लगा लें। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर ये गल जाती है तो आप इसको रिप्लेस कर दें और जो प्रॉब्लम है साउंड की वो ठीक हो जाएगी। उसके बाद आपको देखना है ये जो हीटिंग कंडेंसर होता है, एल्युमिनियम का भी होता है, कॉपर का भी होता है। फिलहाल इसमें क्या है, एल्युमिनियम का। इसमें क्या होता है, यहाँ पे स्क्रू लगे होते हैं, दोनों साइड स्क्रू लगे थे, एक यहाँ पर और एक ऊपर। अगर ये स्क्रू की पत्ती गल जाती है तब भी ये साउंड करता है। तो यहाँ पे क्या करें, आप टाई बैंड लेके बांध सकते हैं इसको, जिससे कि वहाँ पे लूजिंग नहीं हो और ये साउंड नहीं करेगा बिल्कुल। इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ तक क्लियर होगा। बाकी सारी अगर बॉडी आवाज़ करती है तो आप स्क्रू का ध्यान रखें। बॉडी आपकी डिसबैलेंस है या फिर आपकी बॉडी जो है यहाँ से डिसबैलेंस होगी तो आप इसको सीधा कर दें, जिससे कि यहाँ पर साउंड ना हो। अगर साउंड होगा तो डिसबैलेंस होती है तब भी ये दिक्कत आती है। तो इसको ठीक कर लें बॉडी को। अगर थोड़ी बहुत भी टेढ़ी मेढ़ी हो गई तो आप उसको ठीक कर सकते हैं, इजीली तरीके से ठीक हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद आप देखना है ये जो फ़ैन के ऊपर जाली लगी होती है, यहाँ पे क्या है, ये स्क्रू इसके ऊपर लगे होते हैं। अगर ये लूजिंग होती है या फिर ये इसमें स्क्रू नहीं लगे होते हैं तो ये बहुत ज़्यादा, जब फ़ैन चलता है तो वाइब्रेशन की आवाज़ होती है, तो ये और ज़्यादा आवाज़ करती है जाली। तो इसको भी आप देख लें कि इसके स्क्रू चारों लगे होना चाहिए प्रॉपर तरीके से, जिससे कि वहाँ पर साउंड ना हो। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आपको देखना है ये मोटर होती है जो इसमें लगी होती है। अगर ये मोटर के स्क्रू, सारे स्क्रू नहीं लगे होंगे, 4 स्क्रू लगे होते हैं इसमें, अगर ये 4 स्क्रू नहीं लगे होंगे फिर भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा साउंड होगा और आवाज़ बहुत ज़्यादा होगी। तो ये 4 स्क्रू एकदम प्रॉपर तरीके से लगा होना चाहिए। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, अगर ये आपका सब कुछ ठीक है, अगर आपकी मोटर आवाज़ कर रही है तो हो सकता है इसकी बाइंडिंग में दिक्कत हो, इसके बुश दिक्कत करते हो, या फिर इसके अंदर जो वाइंडिंग होती है ख़राब हो जाती है, तब ये साउंड होता है। तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। या फिर इस साफ्ट में प्ले हो जाती है, प्ले आ जाती है, तब ये दिक्कत आती है कि आपका जो ब्लेड होता है बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है। उसके बाद आपको देखना है ये जो होता है, एक लॉग लगा होता है इसके अंदर, ये जो देख रहे हैं आप लॉग, अगर ये लॉग हट जाता है तो इसका जो ब्लेड होता है फ्री हो जाता है। तो इस वजह से भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा साउंड होता है, आवाज़ की दिक्कत आती है। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये जो होता है यहाँ पे क्या होता है, इसकी साफ्ट आती है, ये मोटर की साफ्ट इसके अंदर आती है। अगर ये स्पेस बहुत ज़्यादा ओपन हो जाता है, स्पेस फ्री हो जाता है, तो इसकी जो ब्लेड होता है ये फ्री हो जाता है। फिर उसके बाद क्या होता है, ये भी आवाज़ करता है बहुत ज़्यादा। तो इसका भी आपको ध्यान रखें कि अच्छे से एकदम, अगर ये ओपन हो गया तो आप इसको रिप्लेस कर दें। मतलब ये इसका जो होल है अगर बढ़ जाता है, इसका आकार बढ़ जाता है, तो आप इसको क्या करें, रिप्लेस कर दें। इसके बाद जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ इस तरीके से चेक करना है, मोटर हो चाहे आपका ब्लेड हो।
अगर ब्लेड आपका टूट जाता है, यहाँ से क्रैक हो जाता है, तब भी ये साउंड करेगा और प्रॉपर तरीके से हीटिंग आउट नहीं करेगा। तो आप इसको भी देख लें, अगर ये टूट जाता है तो आप रिप्लेस कर दें, ज़्यादा बेटर होगा कि वहाँ पे साउंड भी नहीं होगा और हीटिंग भी अच्छे से निकालेगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। यहाँ तक क्लियर। उसके बाद आपको देखना है कि आपका जो पत्ती है वो भी देख ली, ये सब कुछ देख लिया। उसके बाद ये जो पत्ती होती है, जो कंप्रेसर की साइड में इस साइड लगी होती है, ये वाली पत्ती आप देख रहे हैं, ये इसके अगर स्क्रू लूज़ होंगे या नहीं लगेंगे फिर भी ये पत्ती बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है, साउंड रहता है यहाँ पर। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आपको देखना है, ये जो पत्ती देख ली, उसके बाद आपको देखना है ये जो कंप्रेसर है, कंप्रेसर के नीचे 3 रबड़ लगी होती हैं जो कंप्रेसर के वाइब्रेशन को कंट्रोल करती हैं। तो अगर ये रबड़ गल जाती हैं या फिर कट जाती हैं, तब ये कंप्रेसर जो होता है बॉडी से टच होता है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा साउंड होता है, बहुत ज़्यादा आवाज़ होती है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये जो रबड़ है तीनों देख लें आप, तीनों साइड रबड़ जो होना चाहिए एकदम अच्छे से लगे होना चाहिए। अगर नहीं लगे होंगे तो यहाँ पे क्या होता है, वैसे तो नॉर्मली आवाज़ करता है आपका कंप्रेसर, अगर ये जो रबड़ कट जाती है तो और ज़्यादा आवाज़ करने लगेगा। उसके बाद आपको देखना है ये जो पैनल होता है यहाँ पर ये लगा होता है, अगर इसके स्क्रू नहीं लगेंगे फिर भी ये आवाज़ करता है बहुत ज़्यादा, तो इसको भी आप देख लें। उसके बाद आप देखना है ये जो पाइप होते हैं कंप्रेसर का, जो यू टाइप पाइप बना है आप देखें ये, और ये कैपेसिटर बैक साइड लगी होती है। तो यहाँ पे क्या होता है, अगर ये टच हो जाती है तो यहाँ पे क्या होता है, बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है। जब कंप्रेसर आपका चलता है हल्की फुल्की वाइब्रेशन रहती है। उसके बाद ये और ज़्यादा आपस में टच होते हैं तो वहाँ पे लीकेज होने के भी चांसेस रहते हैं। प्लस ये जो पाइप होता है बहुत ज़्यादा आवाज़ भी करता है। तो आप इन पाइप को देख लें कि पाइप एकदम एक दूसरे से दूर होना चाहिए, आपस में टच नहीं होना चाहिए। ड्रायर आपका देख लें कि ड्रायर भी दूर होना चाहिए। तो इस तरीके से आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ चेक कर लेना है कि वहाँ पे जो है पाइप आपस में टच ना हो, कैपिलरी ट्यूब टच ना हो, वरना वहाँ पे आवाज़ बहुत ज़्यादा होगी। तो ये जो पाइप है आपको देख लेना है अच्छे से। उसके बाद सब कुछ ठीक है और उसके बाद भी साउंड हो रहा है, आवाज़ आ रही है, तो आपको क्या देखना है, तो आप इस साइड देखेंगे ये जो पाइप है हाफ क्वार्टर पाइप, यहाँ पर इस साइड कभी कभी क्या होता है, ये जो पाइप होते हैं इससे बॉडी से बहुत टच होते हैं, इस वजह से वहाँ पे साउंड की बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, आवाज़ होती है बहुत ज़्यादा। तो ये जो पाइप होते हैं यहाँ से टच होते हैं, तो आप इन पाइपों को देख लें कि आउटडोर से टच ना हो ये पाइप। उसके बाद देखना है आपको ये जो बॉल होते हैं, बॉल के ये स्क्रू लगे होते हैं जहाँ पे हम एलन की बॉल लगाते हैं, यहाँ पे टाइट करते हैं नटों को। हाफ क्वार्टर जो नट है इनको टाइट करते हैं। लिक्विड वाला पाइप होता है, एक सक्शन वाला पाइप होता है। तो ये अगर लूज हो जाते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है। तो आप इनको भी देख लें कि ये लूज़ नहीं होना चाहिए, ये सारे स्क्रू एकदम प्रॉपर तरीके से आपस में अटैच होना चाहिए बॉडी से। अगर ये लूजिंग होगी तो यहाँ पे साउंड करेंगे बहुत ज़्यादा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। हर एक चीज़ इस तरीके से आप चेक करेंगे तो जो आवाज़ आ रही है वो बिल्कुल नहीं आएगी। उसके बाद सब कुछ चेक कर लिया आपने, उसके बाद भी यहाँ पे क्या है, साउंड बहुत ज़्यादा आ रहा है, कंप्रेसर की आवाज़ आ रही है, तो वहाँ पे क्या फॉल्ट हो सकता है। तो कुछ कंप्रेसर ऐसे होते हैं जैसे रोटरी कंप्रेसर होते हैं, उनमें ज़्यादा साउंड नहीं होता है, बट रेसिव कंप्रेसर जो होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा साउंड होता है, बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है, क्योंकि वहाँ पे क्या है पहले से इतनी आवाज़ होती है उनमें, और फिर अगर रबड़ गल जाती है, फिर वैसे कंप्रेसर कुछ ऐसे होते हैं जो पुराने वाले रेसिव कंप्रेसर होते हैं, वहाँ पे क्या है बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है, वो उसमें आवाज़ ही होती है। रोटरी कंप्रेसर में आवाज़ नहीं होती। रोटरी कंप्रेसर में जो आवाज़ होती है वो नॉर्मली आवाज़ होती है, ज़्यादा वाइब्रेशन नहीं होता है। अगर ज़्यादा वाइब्रेशन हो रहा है तो मैंने जो आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ बताई, तो आप इस तरीके से चेक करेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर न्यू विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।